हेलो दोस्तों, नमस्ते, प्रणाम, हरे कृष्णा। हम आज भी इस वीडियो में जानेंगे नेति कर्म के बारे में। नेति कर्म षटकर्म का एक प्रकार है। षटकर्म का एक प्रकार है। नेति कर्म 3 प्रकार के होते हैं: जल नेति, रबड़ नेति, सूत्र नेति। इस क्रिया को करने से पूरा शीर्ष प्रदेश और स्वच्छ हो जाता है और स्वस्थ हो जाता है। इस क्रिया को करने से नेत्र रोग, सर्दी, जुकाम, कफ, साइनस, नाक की हड्डी का बढ़ जाना, एलर्जी जैसे रोग में लाभ मिलता है। इसको करने के तो चलिए हम दिखाते हैं इसको कैसे करें। इसके लिए हम टोटी वाला एक लोटा चाहिए और इसमें गुनगुना पानी, नमकीन वाला पानी चाहिए। और इसको दाहिने नाक में डालेंगे तो बाएं नाक से पानी निकलेगा और बाएं नाक से डालेंगे तो दाहिने नाक से पानी निकलेगा। इस क्रिया को कहते हैं जल नेति। इस क्रिया को करते समय मुख से श्वास और प्रश्वास करेंगे। तो ये था जल नेति। अब करेंगे हम रबड़ नेति।